हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल एक्सपेरिमेंट स्टेशन में। आज हम बनाने जा रहे हैं एक रिमोट कंट्रोल्ड कार। ये मेरा फर्स्ट वीडियो है, इसीलिए लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अपना आपको कैसा लगा मेरा रिमोट कंट्रोल कार वो भी कमेंट में बता दीजिएगा। पहले हम बताते हैं इसके लिए कौन कौन चीज़ें चाहिए। दो हमें गियर मोटर्स चाहिए और 4 व्हील्स चाहिए। और ये बना लीजिए आप, 2 व्हील से लीजिए। और ये एक्सेल होता है ना, एक्सेल को कनेक्ट करके ये एक फ्रूटी का पाइप लेकर इधर होल बना दीजिए, थोड़ा सा ग्लू गन लगाकर ऐसा होल बना दीजिए और इसको अंदर डाल दीजिए और ऐसा फिक्स कर दीजिए इन दोनों को। और ये 2 व्हील लीजिए। इसका व्हील के एक्सेल के लिए हमने गियर मोटर में ही 2 एक्सेल लगा दिए हैं, छोटे छोटे एक्सेल। और पेंडिंग तार लगाकर हम आप कर सकते हैं। ये हमने लिया है एक 9 वोल्ट बैटरी, 3.5 वोल्ट बैटरी लिया है, लैपटॉप बैटरी हमारा। और आप हमने लिया है एक कंट्रोलर और रिसीवर। 2 स्विचेस चाहिए इसके लिए और थोड़ा सा वायर। चलिए शुरू करते हैं। और हमने लिया है एक चेसिस, इसको मैंने बनाया है ये पीवीसी शीट से। आप दूसरी तरह की शीट्स और कार्डबोर्ड से ही बना सकते हैं। पहले हम बनाते हैं इसका बैक व्हील से शुरू करते हैं हम लोग। पहले हम इसमें ग्लू गन लगाकर आप लोग को इधर बैक में, इसका बैक में चिपका देना है। ये अच्छे से चिपक गया। और इसका वायर है ना, पहले सोल्डिंग कर लेना। और इसका वायर को हमने इधर एक होल बनाना है और होल से निकाल देना है बाहर टू रिसीवर को कनेक्ट करने के लिए। इसको हम बाहर निकाल देंगे। इधर से हमने बाहर निकाल दिया 2 वायर। और हम ये व्हील लेकर इसमें भी असेंबल कर देते हैं। ध्यान रखना है कि ये इस बॉडी से टच ना हो। बॉडी से टच होगा तो नहीं, अच्छे से नहीं चलेगा, इसीलिए अच्छे से देखकर फिट करना है। और हम बनाते हैं इसका फ्रंट बॉडी कंट्रोलिंग हैंडल और व्हील कंट्रोल लेफ्ट टू राइट कंट्रोलर। ये हम गियर मोटर से बनाएंगे। आपको ऐसा करना है कि एक लेना है, वो मेटल वायर लेना है और इसको बेंड करके ऐसा एल शेप सा बना देना है। और एक छोटा सा स्प्रिंग और जो भी मिलता है आपको स्प्रिंग जैसा वो अड़का देना है। और इसको इधर डालकर फिट कर देना है और इधर ग्लू गन लगा देना है। इसको हम पहले टाके लगाकर वायर सोल्डर कर देते हैं। थोड़ा सा टाइम लगा, इसको हम पहले फिट कर देते हैं। पहले इधर ग्लू गन लगाएंगे, फिर इसको इधर फिट कर देंगे। उसके बाद ये हमने एक छोटा सा मिडल पीस लिया है, छोटा सा मिडल का पीस लिया है। और इसको हम इधर इसके वॉल में फिट कर देंगे। थोड़ा सा फिट करना पड़ेगा। इसको अंदर डाल देंगे। इसको अंदर डालने के बाद ये हमने अभी बनाया था ना, इसको इसके होल में इसको इधर अंदर डाल देना है। आप मैं इधर ग्लू गन भी लगा सकते हैं, मैं नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि ये ऐसे भी मेरे में फिट हो रहा है। आपकी फिट नहीं हो रहा तो ग्लू गन भी लगा सकते हैं, पर इसको फिट नहीं कर सकते कि ये चलना चाहिए, फ्री चलना चाहिए। फ्रूटी का पाइप क्यों लिखा है हमने, इसको फ्री चलाने के लिए। इसको फ्री चलाने के बाद अब हम इसमें रिसीवर फिट करना शुरू करते हैं। हमने रिसीवर का बोर्ड लिया, रिसीवर के बोर्ड में सब लिखा होता है। ये देखिए, फ्रंट एफ लिखा होता है इधर। फ्रंट वोल्टेज प्लस, बैक वोल्टेज माइनस, एल रिवर्स। और हमने इसका माइनस का तार इधर से निकाला है, वोल्ट माइनस का तार, नेगेटिव का तार इधर से निकाला है हमने।
क्योंकि इधर से हम सोल्डिंग करके इधर निकाले हैं। चलिए इसको हम कनेक्ट करते हैं। इसको कनेक्ट करने के लिए आपको एक सोल्डरिंग चाहिए। अब हम इसमें टाँके लगाते हैं। पहले हम इधर का टाँके लगाएंगे। इसको लेफ्ट राइट देख कर लगाना है आप लोग, गलत टाँके हो जाएगा तो फिर से निकाल कर फिर से डाल देना। इधर हम फिटिंग कर देते हैं टाँकों का। ये वायर नहीं निकल रहा ना, ऐसे इधर फिटिंग कर देंगे। ये दोनों फिट हो गए और हम इधर फिट करेंगे इसका दोनों का वायर, बैक और फ्रंट का वायर। बैक और फ्रंट का निकल रहा है। बैक और फ्रंट का कनेक्शन करने के लिए बैक को हम प्लस के तार में लगाएंगे, प्लस के, और फ्रंट के तार को हम माइनस के तार में लगाएंगे। और हम इधर एक स्विच भी फिट कर देंगे, एक स्विच भी इधर फिट कर देंगे। इधर हम एक स्विच फिट कर देंगे और हम इस माइनस के तार को इधर पे अटका भी सकते हैं और टाँके भी लगा सकते हैं, दोनों आपकी मर्जी। मैं अभी टाँके नहीं लगा रहा हूँ, इसमें आप टाँके भी लगा सकते हैं। और हम एक ये बैटरी है ना, 3.5 वोल्ट का बैटरी, लैपटॉप बैटरी वो लेंगे और दूसरा भी बैटरी आप ले सकते हैं। इसका पॉजिटिव और नेगेटिव देखना, इधर नेगेटिव है, इधर पॉजिटिव है। पॉजिटिव को हम डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे। पॉजिटिव को डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे और हम नेगेटिव को जो है बटन से कनेक्ट करेंगे। इस वायर को हम नेगेटिव में कनेक्ट कर देंगे। ये देख सकते हैं आप, ये स्टार्ट हो गया है। इसको अब हम ऑफ करते हैं इसके लिए। अभी इसका कनेक्शन क्या हिल गया है यार। हमने इसको ऑफ कर दिया है और ऑफ कर दिया है। अब हम चलते हैं रिमोट बनाने की तरफ। इसको हम साइड रख देते हैं। इसको साइड रखने के बाद हम बनाते हैं एक रिमोट सिस्टम। एक कार्डबोर्ड का शीट लीजिए जिसको हमने काट दिया था पहले ही, और इसका कंट्रोलर लीजिए। हमने पहले ही इसके शेप में काट दिया और एक बटन रखने के लिए भी इधर स्पॉट बनाए हैं। आप भी एक ऐसा ही स्पॉट और बना दीजिए। पहले हम इसको बटन अंदर डाल देते हैं और इसको भी अंदर डाल देते हैं। ऐसा ध्यान देना है कि इसको इधर रखना, कंट्रोल करने का, स्टीयरिंग कंट्रोल करने का, और बैक और फ्रंट करने का इधर रखना। इसको हम सेटअप कर देते हैं। ऐसा ये सेटअप हो चुका है और हम इसको बैक में जाते हैं। इधर आप लोग ग्लू गन भी लगा सकते हैं। इधर आप ग्लू लगा दीजिए थोड़ा सा ताकि ये निकले ना। आप दूसरे शीट और में बना सकते हैं। और ये बैटरी रहते हैं, बैटरी को भी इधर ही चिपका देते हैं। इधर ही चिपका देते हैं बैटरी को भी। आप नहीं चिपका सकती भी है। ऐसा करने के बाद इधर से निकल रहा है, इधर भी हम ग्लू गन लगा देते हैं अच्छे से। ग्लू गन लगाने के बाद इसको हम ऐसा करते हैं कि माइनस के तार को हम बटन से कनेक्ट कर देते हैं, बटन और स्विच से कनेक्ट कर देते हैं। और इसका माइनस के तार को भी इधर कनेक्ट कर देंगे और इसके प्लस के तार को हम डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे। इसको हम डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे।
और ये बटन ऑन करने के बाद ये वर्किंग होने लगा। चलो गाइज, अब हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। इसकी टेस्टिंग करने के लिए पहले हम आगे ले जाते हैं, पीछे ले जाते हैं, नीचे गिरने वाला था यार, आगे गए, और लेफ्ट राइट भी अच्छे से हो रहा है, लेफ्ट राइट भी अच्छे से हो रहा है। ये मोटर मूव करके देख सकते हैं आप, ये मूव कर रहा है अच्छे से। इधर से हिल गया कनेक्शन यार, ये भी अच्छे से मूव कर रहा है, और पीछे का भी अच्छे से चल रहा है। कनेक्शन हिल रहा है यार, इतना करता है ना ये। चलो गाइज, आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। और हाँ, कैसा लगा आपको ये प्रोजेक्ट, और अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट भी कर देना। और आपसे मिलते हैं हम न्यू प्रोजेक्ट के साथ और साइंस इलेक्ट्रॉनिक एंड प्रोजेक्ट के साथ। आज के लिए बाय बाय।